अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। तो जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि हम जो है वो सीवीएस मेडिसिन जो है वो डिस्कस कर रहे हैं, और जहाँ तक अभी तक कार्डियोवैस्कुलर मेडिसिन हमने पढ़ी है, आई होप कि आपको समझ आ गई होगी। अगर कोई भी कंसर्न हो तो आप मुझे बता सकते हैं। अभी जो हम लोगों ने डिस्कस करना है वो बेसिकली वेल्व्यूलर डिजीज़ करना है। अब वेल्व्यूलर डिजीज़ के अंदर 3-4 टॉपिक्स हैं, बारी बारी इनको पढ़ेंगे। पहले थोड़ा सा हम लोग हार्ट साउंड्स को डिस्कस कर लेते हैं कि हार्ट साउंड्स नॉर्मली S1 और S2 हैं, लेकिन सम टाइम नॉर्मली S3 भी आ जाती है, लेकिन S4 इज़ ऑलवेज पैथोलॉजिकल। तो हार्ट साउंड्स के बारे में बात करेंगे। उसके बाद हम लोगों ने डिस्कस करना है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक विच इज़ रूमेटिक फ़ीवर। अब इसके जो केसेस हैं वो भी देखेंगे, एंड पे भी साथ में भी देखते हैं। रूमेटिक फ़ीवर में बेसिकली ये होता है कि बच्चे का एज ग्रुप बता देते हैं, तकरीबन 15 साल, 16 साल, 17 साल, और उसको क्या हुआ होता है फेरेंजाइटिस वगैरह। ठीक है। सो ये जो स्ट्रेप्टोकोकल इन्फेक्शन होता है, इसके अगेंस्ट बॉडी के अंदर बनती हैं एंटीबॉडीज़। ठीक है, इसकी एम एंटीजन के अगेंस्ट, और उसी एंटीजन के मिलते जुलते जो हैं वो हार्ट के ऊपर कुछ प्रोटीन्स हैं। तो ये एंटीबॉडीज़ फिर क्या करती हैं, हार्ट को जाके अटैक करती हैं और रोमेटिक हार्ट डिजीज़ करती हैं। सो पहले फेरेंजाइटिस होता है, फिर रोमेटिक फ़ीवर होता है, फिर रोमेटिक हार्ट डिजीज़ हो सकता है। ठीक है। सो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। उसके बाद फिर हम लोगों ने वेल्व्यूलर डिजीज़ में स्पेसिफिकली बात करनी है जितनी भी वैल्व्स हैं उनकी स्टेनोसिस की और रीगर्गिटेशन की। जैसे माइट्रल स्टेनोसिस एंड रीगर्गिटेशन पढ़ेंगे, एओर्टिक स्टेनोसिस एंड रीगर्गिटेशन पढ़ेंगे, पल्मोनरी स्टेनोसिस और रीगर्गिटेशन पढ़ेंगे, और ट्राइकैस्पिड। सो माइट्रल है, ट्राइकैस्पिड है, एओर्टिक है और पल्मोनरी है। अब आप लोगों को ये तो पता ही होगा कि हमारे पास जो है, फॉर एग्जांपल इफ़ ये राइट एट्रिया है तो यहाँ पे एक वाल्व होती है जो ओपन होती है, ब्लड सारा नीचे आता है, यहाँ पे भी होती है। इसको हम ट्राइकैस्पिड कहते हैं, इसको माइट्रल कहते हैं। अब जब एट्रिया से वेंट्रिकल में जो कनेक्शन है राइट साइड पे वो ट्राइकैस्पिड के थ्रू है, और लेफ़्ट साइड पे बाइकैस्पिड या माइट्रल के थ्रू है। अब वेंट्रिकल का जो कनेक्शन है पल्मोनरी वेंस के थ्रू, वो पल्मोनरी वाल्व के थ्रू है, और लेफ़्ट वेंट्रिकल का एओर्टा के साथ जो कनेक्शन है वो एओर्टिक वाल्व के थ्रू है। सो ये चार जो हैं वो वाल्व्स प्रेजेंट होती हैं, जो एक एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में है, फिर राइट वेंट्रिकल और पल्मोनरी सर्कुलेशन, लेफ़्ट वेंट्रिकल एंड एओर्टिक सर्कुलेशन, एंड लेफ़्ट एट्रिया एंड लेफ़्ट वेंट्रिकल के बीच में ये चार वाल्व्स हैं। अब मसला हो सकता है कि ये वाल्व्स या तो तंग हो जाएंगी, जब ये तंग हो जाएंगी तो फिर किस तरह का मरमर है, या ये खुली रह जाएंगी, रीगर्गिटेशन जिसको कहते हैं, जिससे जब ये वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगी तो ब्लड वापस ऊपर की तरफ जाएगा। ठीक है। और इस तरह अगर इनकी रीगर्गिटेशन हुई तो ब्लड वापस पीछे की तरफ आता रहेगा। सो ये माइट्रल स्टेनोसिस एंड रीगर्गिटेशन एंड एओर्टिक स्टेनोसिस, एंड देन ये सारी डिस्कस करनी है हमने। और फिर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करना है जिसको हम कहते हैं इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस। इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस में बेसिकली जो एंडोकार्डियम है उसका क्या हुआ होता है, इन्फेक्शन हुआ होता है। अब उस इन्फेक्शन की एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपने याद रखनी है, हमेशा सिनेरियो में आपको बताते हैं पेशेंट को फीवर है, न्यू ऑनसेट मरमर, फीवर, न्यू ऑनसेट मरमर, प्लस या तो ये आईवी अब्यूज़र है या इसकी कोई रीसेंट सर्जरी हुई है। जहाँ पे भी ये ट्राइड आपको मिले, फीवर, न्यू ऑनसेट ऑफ मरमर एंड रीसेंट सर्जरी या आईवी अब्यूज़र है, तो आप समझ जाएं कि इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस की ही बात हो रही है। बहरहाल ये सारी चीज़ें मैं अभी आपको डिटेल में पढ़ाती जाऊँगी। सो सबसे पहले हम लोग जो है वो आसान सा टॉपिक यानी हार्ट साउंड्स जो हैं वो अगेन वही बात है कि क्लिनिकली और फिजियोलॉजी और पैथोलॉजी बढ़ने में बड़ा डिफरेंस है। तो मैं यहाँ पे इतना ज़्यादा कोशिश करती हूँ जितना ज़रूरी है वो आप लोगों को ज़रूर बताऊँ, लेकिन आप लोगों का भी ये काम है कि बेसिक्स रिवाइज करें। इफ़ कोई चीज़ नहीं आती, आप पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। आई विल ट्राई माय बेस्ट कि मैं एक्सप्लेन कर दूँ। नाउ हार्ट साउंड्स के बारे में बात करते हैं तो हमें पता है कि जी हमारे पास जो हैं वो 4 तरह की हार्ट साउंड्स होती हैं। फॉर एग्जांपल S1 होती है, यहीं पे उनके फीचर्स डिस्कस कर लेते हैं। S2 है, S3 है, S4 है। सो S1 के बारे में कह रहा है कि जो S1 होती है ये जाहिर सी बात है नॉर्मल हार्ट साउंड होती है। ठीक है। सो S1 और S2 जो हैं वो नॉर्मली लब जिसको कहते हैं, बेसिकली ये लब होती है, दैन लब एंड डब जब जो भी है। ठीक है। सो ये नॉर्मल हार्ट साउंड है, और वो कहता है ये तब प्रोड्यूस होती है जब हमारे पास जो माइट्रल और ट्राइकैस्पिड हैं वो दोनों क्लोज होती हैं। अच्छा, अब ये देख लो आप लोग कि यहाँ पे माइट्रल और ट्राइकैस्पिड है ना दोनों तरफ। ठीक है। सो जब ये माइट्रल क्लोज होती है और ट्राइकैस्पिड क्लोज हो जाती हैं, इसका मतलब है सारा ब्लड नीचे वेंट्रिकल्स में आ चुका हुआ है और अब वेंट्रिकल्स ने कॉन्ट्रैक्ट करना है। सो वेंट्रिकल की कॉन्ट्रैक्शन के टाइम जो है ये दोनों क्लोज होती हैं और S1 सुनाई देती है। तो ये जो वेंट्रिकल की कॉन्ट्रैक्शन फेस होती है इसको हम क्या कहते हैं, सिस्टली कहते हैं। सो हम ये कह सकते हैं सिस्टली के ऑनसेट पे एक हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है जिसको हम कहते हैं S1, और S1 यही इंडिकेट करती है कि सिस्टली की फेज स्टार्ट होने वाली है, क्योंकि माइट्रल एंड ट्राइकैस्पिड क्लोज है, सारा ब्लड इधर आ चुका है। अब सिस्टली होनी है, यहाँ से ब्लड पल्मोनरी साइड जाएगा और यहाँ से एओर्टा की तरफ जाएगा। ठीक है। उसके बाद कहते हैं अब दो चीज़ें हो सकती हैं। सम टाइम ये हो सकता है कि आपको ऐसे लगेगा कि ये जो S1 है ये लाउड है। ठीक है।
LOUD, लाउड S1 है, और समटाइम ऐसे भी लग सकता है कि सॉफ्ट S1 है। अब लाउड S1 कब हो सकती है, यानी S1 की आवाज़ बहुत ऊंची कब हो सकती है, चूँकि जो आपकी लेफ़्ट साइड है वहाँ प्रेशर ज़्यादा होता है। इफ़ अगर माइट्रल स्टेनोसिस हुई, ये थोड़ी सी तंग हुई, तो जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो फिर उस टाइम क्या हो सकता है कि ये जो आपकी है S1 है वो लाउड हो सकती है। सो माइट्रल स्टेनोसिस के केस में, ठीक है, जहाँ पे आपकी माइट्रल वाल्व जो है इसकी तंगी है, इसको आगे डिटेल में भी पढ़ेंगे। या जब हम कहते हैं कि हाइपर डायनामिक सर्कुलेशन है, हाइपर डायनामिक का मतलब यानी जब आपका कार्डिक आउटपुट इंक्रीज़ हुआ है, फॉर एग्जांपल अनीमिया मैंने आपको बताया था हाई कार्डिक आउटपुट होता है, इसी तरह प्रेगनेंसी में हाई कार्डिक आउटपुट होता है, या थायरोटॉक्सिकोसिस में मेटाबॉलिज्म ज़्यादा होता है तो कार्डिक आउटपुट ज़्यादा होता है, तो इस दौरान S1 जो है वो आपकी हाई हो सकती है। सॉफ्ट S1 कब हो जाती है, जब पेशेंट जो है वो हार्ट फेलियर से गुजर रहा हो और हार्ट की कॉन्ट्रैक्टिलिटी जो है वो कम हो गई भी हो, या माइट्रल रीगर्गिटेशन है, तो उसके दौरान भी जब बैक फ्लो होता रहता है तो तब भी S1 जो है वो सॉफ्ट सी सुनाई देती है। सो ये बस आपने दो बातें याद रख लेनी है कि S1 एक नॉर्मल हार्ट साउंड है जो माइट्रल एंड ट्राइकैस्पिड के क्लोजर पे हमें सुनाई देती है। ये सिस्टली की ऑनसेट को इंडिकेट करती है, नॉर्मली होती है, लेकिन अगर ये सॉफ्ट एंड हार्ड है तो वो कोई पैथोलॉजी हो सकती है अंडरलाइन, ठीक है। नंबर 2 हमारे पास आती है S2 हार्ट साउंड। अब देखो S2 हार्ट साउंड जो है वो भी नॉर्मल हार्ट साउंड है। हमने कहा S1 और S2 जो हैं वो नॉर्मल होती हैं। S2 कब प्रोड्यूस होती है बेटे, कि जब हमने कहा कि माइट्रल क्लोज हुई थी और ये ट्राइकैस्पिड क्लोज हुई थी और सारा ब्लड इधर आ गया था, तब जो आवाज़ आई वो हमारे पास S1 थी, और वो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन से पहले। अब जैसे ही वेंट्रिकल्स ने कॉन्ट्रैक्ट किया तो यहाँ से सारा ब्लड जो है वो एओर्टा में चला गया और यहाँ से सारा ब्लड पल्मोनरी सर्कुलेशन में चला गया। तो यहाँ पल्मोनरी वाल्व है और यहाँ एओर्टिक वाल्व है, तो जैसे ही कॉन्ट्रैक्शन ख़त्म हुई सारा ब्लड यहाँ जा चुका हुआ है, तो ये वाल्व फ़ौरन क्लोज हो जाएंगी ताकि ब्लड वापस पीछे ना जाए। इनको हम क्या कहते हैं, इनको हम कहते हैं एओर्टिक हैं, और नंबर 2 हमारे पास क्या है, पल्मोनरी है। सो एओर्टिक एंड पल्मोनरी का जब क्लोजर होता है तो इस क्लोजर पे S2 प्रोड्यूस होती है। सो इसका मतलब है S2 प्रोड्यूस होती है एट द एंड ऑफ सिस्टली। सो ये बातें आपने याद रखनी है कि सिस्टली के स्टार्ट पे जो प्रोड्यूस हुई वो S1 है, और सिस्टली के एंड पे जो प्रोड्यूस हुई हमारे पास वो S2 है। सो ये दोनों चीज़ें जो हैं वो आपने याद रखनी हैं। अब क्या है कि आपने याद रखना है कि जो S2 है ना, S2 की स्प्लिटिंग के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन आए हुए हैं, और हम इसकी स्प्लिटिंग को डिफरेंट कंडीशंस में डिस्कस करते हैं। फिर S3 और S4 में तो कुछ भी नहीं है। अब ये स्प्लिटिंग सिर्फ आपने समझनी है। वो कहता है कि नॉर्मली भी S2 जो है उसके 2 कंपोनेंट्स होते हैं। एक हम कहते हैं कि उसका एओर्टिक कंपोनेंट है, और एक हम उसका कहते हैं कि जी पल्मोनरी कंपोनेंट है, क्योंकि एओर्टिक वाल्व ने भी क्लोज होना है और पल्मोनरी वाल्व ने भी क्या होना है, क्लोज होना है। तो A2 कंपोनेंट है और P2, यानी कि एओर्टिक है और इसके अलावा पल्मोनरी है। अब इस स्प्लिटिंग को आपने बेटे थोड़ा सा मेमोराइज़ करना है या समझना है, या जिस तरह से भी करें। सो स्प्लिटिंग जो है वो नॉर्मली भी प्रेजेंट हो सकती है, ठीक है। नॉर्मली भी ऐसे होगा कि आपको सुनाई देगी S1 और फिर S2 ऐसे करके सुनाई दे सकते हैं, यानी आई ख़त्म हुई और फिर आई, ठीक है, क्योंकि इसका एक एओर्टिक कंपोनेंट होता है और एक पल्मोनरी कंपोनेंट होता है। सो नॉर्मल स्प्लिटिंग जो है वो कब प्रेजेंट होती है, नॉर्मल स्प्लिटिंग आपको रेस्पिरेशन के साथ जो है वो फील हो जाती है। यानी अगर आपका स्टेथ बहुत अच्छा है और आप बहुत महारत रखते हैं तो एक नॉर्मल पेशेंट के अंदर आप देखेंगे कि जब भी वो सांस अंदर लेता है, हम उसको कहते हैं सांस अंदर ले, इंस्पायर करें, तो आपको फील होती है कि जो स्प्लिटिंग है वो इंक्रीज़ होती है और आपको लब डब डब ऐसे ना वो जो डब है वो ब्रेक डाउन हुई भी सुनाई देती है, ठीक है। और इसी तरह जब हम इस पेशेंट को कहते हैं कि एक्सपायर करे तो फिर इसकी ये जो स्प्लिटिंग है वो डिक्रीज़ हो जाती है। दिस इज़ क्वाइट नॉर्मल, इसको नॉर्मल स्प्लिटिंग कहते हैं, ठीक है। फिर कुछ पेशेंट्स के अंदर जो है वो बड़ी वाइड स्प्लिटिंग होती है, यानी अगर ये इतनी स्प्लिटिंग है तो इन पेशेंट्स के अंदर इतनी स्प्लिटिंग होगी, ठीक है। इसको हम कहते हैं कि वाइड स्प्लिटिंग मौजूद होती है। वाइड स्प्लिटिंग आपने याद रखना है कि ये नॉर्मल स्प्लिटिंग की एक्सजरेटेड फॉर्म होती है, और ये ऐसी कंडीशंस में नज़र आती है जहाँ पे राइट वेंट्रिकुलर जो कॉन्ट्रैक्शंस हैं वो ख़राब हुई होंगी, ठीक है। यानी राइट वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शंस की तरफ मसला होगा, राइट वेंट्रिकुलर इम्पटिंग में मसला होगा, ठीक है। अगर राइट वेंट्रिकुलर इम्पटिंग में मसला होगा तो राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी फ्लो जो है वो नहीं जा सकेगा, तो हमारे पास जो P2 है यानी A2 जो है वो पहले सुनाई दे जाएगी और P2 जो है वो क्या होगी, बाद में सुनाई देगी, ठीक है। अच्छा, अब इसमें क्या होगा कि आपके पास जो है A2 जल्दी क्लोज हो जाएगी
और जो P2 है उसने लेट क्लोज होना है। वो लेट इसलिए क्लोज हो रही है क्योंकि राइट वेंट्रिकल्स प्रॉपरली इम्पटी नहीं कर पा रहे। अब वो क्यों इम्पटी नहीं कर पा रहे, इसकी रीज़न पल्मोनरी स्टेनोसिस, यानी हो सकता है रास्ता तंग है इसलिए जो है वो ब्लड आगे से प्रॉपरली इजेक्ट नहीं हो पा रहा है, या राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक है जिसमें राइट वेंट्रिकल की कॉन्ट्रैक्टिलिटी थोड़ी मट्ठी पड़ जाती है, तो उसमें भी वाइड स्प्लिटिंग हमें नज़र आती है। फिर एक चीज़ होती है बेटे फिक्स्ड स्प्लिटिंग। एक क्या होती है फिक्स्ड स्प्लिटिंग। फिक्स्ड स्प्लिटिंग में क्या होता है कि इस पेशेंट को, यहाँ पे तो मैंने आपको कहा है ना कि इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन के साथ ऑल्ट्रेशन आती है, लेकिन फिक्स्ड स्प्लिटिंग पे क्या होगा कि इंस्पिरेशन करा रहे हैं, एक्सपिरेशन करा रहे हैं, नॉर्मली पेशेंट को देख रहे हैं, एक बड़ी वाजिया फिक्स स्प्लिटिंग आपको सुनाई दे रही है। और ये फिक्स स्प्लिटिंग एक MCQ होता है, ये हमेशा ही नज़र आती है एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट में। जब हम कंजेनाइटल डिफेक्ट्स पढ़ेंगे तो उसमें आपको नज़र आ जाएगी। एंड द फाइनल इस पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग। पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग ये होती है कि जब आपके पास जो प्रॉब्लम है वो लेफ्ट वेंट्रिकुलर इम्पटिंग में आ जाए और यहाँ लेफ्ट वेंट्रिकल लेट इम्पटी हो रही है, तो P2 जल्दी क्लोज हो जाएगी और A2 लेट क्लोज होगी। सो A2 कंपोनेंट आपको बाद में सुनाई देगा। अब इसको ना आपकी बुक के अंदर एक बड़ी अच्छी डायग्राम में बताया हुआ है, मैं दोबारा बता देती हूँ कि नॉर्मली भी, यानी फॉर एग्जांपल ये जो है वो A2 कंपोनेंट है और ये P2 कंपोनेंट है। तो नॉर्मली भी जब ये पेशेंट इंस्पायर करता है तो हमने कहा है कि स्प्लिटिंग जो है इंस्पायर और एक्सपायर करता है तो रेस्पिरेशन के साथ ये स्प्लिटिंग ऑल्टर होती ही होती है। दिस इज़ नॉर्मल। फिर अगर हम देखें एक ऐसा पेशेंट के जिसके अंदर क्या मौजूद है, वाइड स्प्लिटिंग मौजूद है, तो उसके अंदर अच्छा खासा ऑल्ट्रेशन आती है। अगर आप ये तस्वीर देख लें तो फिर और ही ज़्यादा आपके लिए आसानी हो जाएगी। जैसे इन्होंने बताया हुआ है, इन्होंने कहा कि सिस्टली के स्टार्ट पे S1 आती है और सिस्टली के स्टार्ट पे S2 आती है, फिर डायसिस्टली में कोई नहीं होती, फिर सिस्टली के स्टार्ट पे S1, सिस्टली के एंड पे S2। ये तो आपको समझ आ गया। अब वो कहता है कि नॉर्मली एक्सपिरेशन के ऊपर अगर हम देखेंगे तो जो हमारा इस तरह का गैप होता है दोनों का, इतना ज़्यादा स्प्लिटिंग नहीं होता, लेकिन यही पेशेंट जब इंस्पायर करता है तो हमने कहा कि स्प्लिटिंग इंक्रीज़ होती है और एक्सपिरेशन पे स्प्लिटिंग डिक्रीज़ होती है। ठीक है, सो स्प्लिटिंग यहाँ पे क्या हो जाती है, सॉरी, तो स्प्लिटिंग जो है वो यहाँ पे क्या हो जाती है, वाइडन हो जाती है। कब, इंस्पिरेशन पे A2 पहले आता है और थोड़ी देर के बाद P2 आता है और एक स्प्लिटिंग नज़र आती है। वाइड स्प्लिटिंग में ये होगा हमारे पास कि इन एक्सपिरेशन पे तो इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इंस्पिरेशन पे अच्छा खासा वाइडर हो जाएगा। A2 कंपोनेंट पहले आएगा और P2 कंपोनेंट बाद में आएगा। और हमने कहा यहाँ पे मसला यूजुअली राइट वेंट्रिकल्स में होता है, और राइट वेंट्रिकल की जो पल्मोनरी वाल्व है वो लेट क्लोज होती है, सो इसलिए P2 कंपोनेंट बाद में आता है। फिक्स स्प्लिटिंग में बेसिकली एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट होता है, इसमें इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन पे स्प्लिटिंग का लेवल कांस्टेंट है। और पैराडॉक्सिकल में ये होता है कि P2 पहले हो जाती है क्लोज और A2 बाद में होती है, और ये ज़्यादातर होता है जब लेफ्ट वेंट्रिकुलर इम्पटिंग का प्रॉब्लम हो। सो दिस इज इट। ठीक है, सो ये आसान सी जो है वो आपने हार्ड साउंड्स की स्प्लिटिंग याद रखनी है। नाउ हमारे पास आ जाती है थर्ड हार्ड साउंड, ठीक है, जिसको हम S3 कहते हैं। सो ये थर्ड हार्ड साउंड नॉर्मली भी हो सकती है या पैथोलॉजिकल भी हो सकती है। सो कहता है कि ये बेसिकली एक लो पिच्ड सी अर्ली डायसिस्टोलिक साउंड होती है। लो पिच अर्ली डायसिस्टोलिक, यानी डायसिस्टली स्टार्ट होने से थोड़ा सा पहले आ जाती है, हालांकि नॉर्मली डायसिस्टली में कोई भी साउंड हमें सुनाई नहीं देती है। जस्ट आफ्टर S2, हमने कहा S1 होती है, S2 होती है डायसिस्टली, फिर S1, फिर S2, लेकिन ये जो है वो S2 के फ़ौरन बाद अपेयर होती है, दैट इज़ नोन एज S3। ठीक है, और ये आपको बहुत अच्छी यानी बेस्टली ये कहाँ पे सुनाई देती है, वो कहता है कि ये एपेक्स वाले लेवल पे सुनाई देती है जब आप स्टेथ की बेल से सुनेंगे। और ये इस वजह से हो रहा होता है कि जब आपका जो एट्रिया है उस एट्रिया में से जब ब्लड वेंट्रिकल्स में आ रहा था तो वेंट्रिकल्स जो हैं वो फुल हो गए हैं। अब इस फ्लो को ना डी एक्सेलरेशन लगती है। ठीक है, ये जो फ्लूइड है, जो ब्लड है, इसको डी एक्सेलरेटेड सी, मतलब ऐसे जैसे ब्रेक नहीं लगती, ऐसे ब्रेक लगती है, क्योंकि वेंट्रिकल्स की कैपेसिटी नहीं है ब्लड को कंपनसेट करने की। तब ये ब्लड की जो रशिंग होती है ना, रशिंग सा फ्लो होता है, उसकी वजह से ये प्रोड्यूस होती है। कॉजेज़ में मैंने आपको कहा कि S3 नॉर्मल भी हो सकती है। सो कहता है कि ये नॉर्मल भी हो सकती है बिफोर 40 एज, या इफ़ लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर है और वेंट्रिकल इसको जो है वो एक्यूमुलेट नहीं कर पा रही तो ब्लड की रशिंग होगी अपवर्ड एट्रिया की तरफ, जिसकी वजह से ये प्रोड्यूस होगा। माइट्रल रीगर्गिटेशन में भी यही होता है कि ये फ्लो वापस ऊपर रश करता है, जिसकी वजह से S3 प्रोड्यूस हो सकती है। या एक्यूट एओर्टिक रीगर्गिटेशन हो तो उस एओर्टिक रीगर्गिटेशन से भी
फ्लो जो है वो वापस आना है और यहाँ से ऊपर जाना है और S3 प्रोड्यूस होनी है। उसके बाद हमारे पास S4 आ जाती है। सो S4 के बारे में कहता है ये भी लो पिच्ड है लेकिन ये लेट डायसिस्टोलिक है, ठीक है। सो ये अर्ली डायसिस्टोलिक और ये लेट डायसिस्टोलिक साउंड है। इसके कॉज में आपने याद रखना है ये ऑलवेज क्या होती है, पैथोलॉजिकल ही होती है, ठीक है। सबसे ज़्यादा ये अच्छी हमें सुनाई देती है लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर पे, और वहाँ पे भी हम इसको विद द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप ही देख रहे होते हैं। कहते हैं ये तब होता है जब एट्रिया जो है एक नॉन कंप्लाइंट सी वेंट्रिकल है, वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी मोस्टली, तो एट्रिया फोर्सफुली कॉन्ट्रैक्ट करता है ताकि ब्लड को नीचे भेज सके। तो एट्रिया की फोर्सफुल कॉन्ट्रैक्शन से जो प्रोड्यूस होती है वो बेसिकली S4 होती है। सो S4 की रीज़न लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी हो सकती है या राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी, तभी एट्रिया फोर्सफुली ब्लड इंजेक्ट करेगा और नीचे भेजेगा। अब आपने एक चीज़ समझनी है कि वेंट्रिकल्स के कॉन्ट्रैक्शन के टाइम जो स्टार्टिंग में प्रोड्यूस होनी थी वो S1 है, और जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्शन ख़त्म कर लेती हैं तो वो S2 है। लेकिन अगर हमने कहा कि ये नॉन कंप्लाइंट हैं और यहाँ से ब्लड रश करके ऊपर एट्रिया में जाता है तो वो S3 है, और अगर एट्रिया फोर्सफुली कॉन्ट्रैक्ट करके ब्लड नीचे भेजता है तो वो S4 है। तो आई होप कि ये चीज़ें हम क्लियर हो गई होंगी। हमने कहा कि S4 को बेस्टली हम जो है वेस्टर्नल बॉर्डर पे सुनते हैं। S3 जो है वो बेस्टली आप जो है वो कहाँ पे सुन रहे होते हैं, एपिक्स बीट के ऊपर जो है वो सुन रहे होते हैं। और उसके बाद कहता है कि जो S1 है और S2 है वो तो माइट्रल एंड ट्राइकैस्पिड एरियाज़ में आपको सुनाई दे रही होती है। अब क्यों लाउड S1 है, क्यों सॉफ्ट S1 है, फिक्स स्प्लिटिंग क्या है, वाइड स्प्लिटिंग क्या है, पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग क्या है, वो आपको आना चाहिए। और इन दोनों का तो आपको वैसे ही समझ आ गया। इसमें कोई इंसान कोई क्वेश्चन हो तो पूछना है। थैंक यू। नेक्स्ट में हम फिर इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस पढ़ेंगे या रूमेटिक हार्ट डिजीज़।